तो आज हमारे पास आया है एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाले KM540 प्रो गेमिंग कॉम्बो किट। तो चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि इस बजट फ्रेंडली गेमिंग कॉम्बो किट में आपको क्या क्या मिलता है। तो बॉक्स को हमें यहाँ से ओपन करना है। तो बॉक्स खोलने के बाद हमें कुछ ऐसा दिखाई देगा। यहाँ पे हमें कुछ डॉक्यूमेंटेशन और पेपर वर्क्स मिल जाएंगे। अगर आपको ये पढ़ना है तो पढ़ सकते हो या फिर इसे इग्नोर करके साइड में रख सकते हो। तो इस कॉम्बो किट में हमें दो चीज़ें मिलेगी। सबसे पहले मिलेगी हमें मैकेनिकल कीबोर्ड और दूसरा हमें मिलेगा ये गेमिंग माउस। तो इनको भी अपन अनरैप कर लेते हैं। तो हमें कुछ ऐसे यहाँ पे कीबोर्ड मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। तो इस कवर को अभी अपन साइड में रख देते हैं और इस माउस को भी अपन बाहर निकाल लेते हैं। तो इस बॉक्स को अभी अपन यहाँ से हटा लेते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो, इस कॉम्बो में हमें एक गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड, एक गेमिंग माउस और एक टाइप A टू टाइप C का अडेप्टर मिल जाएगा। इस कॉम्बो में आपको मिलता है एक फुली मैकेनिकल RGB गेमिंग कीबोर्ड। तो जैसे कि आप यहाँ पे इसका लुक देख सकते हो, फुली मैकेनिकल कीज विद RGB लाइट्स और इसका टाइपिंग फील भी काफ़ी अच्छा है। साथ ही कीबोर्ड में मल्टी कलर LED लाइटिंग दी गई है, जो कि आपके गेमिंग सेटअप को और भी प्रीमियम लुक देती है। कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, क्योंकि इसका जो फ्रेम है वो मेटल एलॉय कंस्ट्रक्शन के साथ आता है। इसके अलावा लॉन्ग गेमिंग सेशन के लिए एक कंफर्टेबल पाम रेस्ट भी दिया गया है, जो टाइपिंग और गेमिंग दोनों को और भी कंफर्टेबल बना देता है। अब बात करते हैं माउस की। कॉम्बो के साथ आपको मिलता है एक RGB गेमिंग माउस, जिसमें 5 फंक्शनल बटन आपको मिलता है। साथ में इसमें आपको डेडिकेटेड DPI अप एंड डाउन बटन भी मिलता है, जिसकी मदद से आप अपने गेमिंग सेंसिटिविटी को इंस्टेंटली एडजस्ट कर सकते हो। माउस में आपको 1000 से 3600 DPI तक का सपोर्ट दिया गया है, जो गेमिंग और डेली यूज दोनों के लिए काफी यूजफुल है। इस कॉम्बो की एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि बॉक्स में आपको एक USB-A टू USB-C टाइप अडेप्टर भी मिल जाता है। इस अडेप्टर की मदद से आप अपने कीबोर्ड और माउस को कंपैटिबल स्मार्टफोन या फिर टैबलेट के साथ भी कनेक्ट करके यूज कर सकते हो। कीबोर्ड का टाइपिंग और गेमिंग फील काफी सेटिस्फाइंग है, जो ओवरऑल गेमिंग एक्सपीरियंस को स्मूथ और एंजॉयबल बना देती है। इस कीबोर्ड के साथ आपको और स्पेशल फीचर्स मिलता है, जो कि आपको इस पेपर में मिल जाएगा। इसमें काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन करा है कीबोर्ड्स के शॉर्टकट और उसके स्पेशल फंक्शंस के बारे में, जो कि इस कीबोर्ड को बाकी कीबोर्ड से काफ़ी यूनिक बना देता है। आप अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज कर सकते हो। अगर आप एक गेमिंग कॉम्बो किट खरीदना चाहते हो, इसका डायरेक्ट अमेजॉन लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। आप डायरेक्टली वहां से जाके खरीद सकते हो। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना। अगर वीडियो में और कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए तो मुझे कमेंट में जरूर बताना। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर देना, ताकि और ऐसे टेक रिलेटेड वीडियो आप देख पाओ। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।